Hello everyone, I Anna Khan once again proudly welcome you back to our Balaji online classes. I hope you all are fine and keeping well at your home. My dear students, today I'm here to teach you your fifth chapter of class 4th science, that is our clothes. When I said our clothes, what is the first thing came in your mind? What is the need of discussing about clothes? Matlab, kapde bhi koi aisi cheez hai jiske baare mein hum log ko kuch padhna padega. But yes, today I will be telling you some very interesting facts जो आपको जानकर या आपको पता जब चलेगा ना, you will feel amazed and you will be like, wow, ये तो हमें पता ही नहीं था. So to know it more, let's get started. सबसे पहले we will be discussing that why do we wear clothes? मतलब कपड़े पहनने की क्या जरूरत है? Suppose करिए, just suppose, close your eyes and suppose कि you are sitting in Shimla. But it's very cold night and you are not wearing anything. आपने कोई भी कपड़े नहीं पहन रखे हैं. क्या होगा? Will you be able to survive that situation? 100% not. So what is the basic need of wearing clothes is it protects you from the surrounding environment. It protects your skin from dust or to accumulate dust on your skin and cause several infections. So why do we actually wear clothes? We wear clothes to protect ourselves. You know, even now we are in a stage jab jahan par hum log ke paas itne modified clothes hain and we can wear anything of our choice. Hamare paas different fabrics hain, but there was a time jab early time tha, when there was early stages and people were not having anything to wear, how do they cover themselves? Wo na, they hunt for animals and they take out the skin and they used to wear that. So you can understand with that why it is very important to wear clothes. It is very important because it keeps your body protected from the environment. Now the next topic is different type of clothes. Why can't you wear your school uniform to a party you are going in? क्या आप ऐसा कर सकते हो? I'm 100% sure आप कभी ऐसा नहीं करोगे. अच्छा, सपोज योर डैड इज गोइंग ऑन साइकिलिंग एंड ही इज वेयरिंग हिज ऑफिस फॉर्मल्स, विल ही बी एबल टू कंफर्टेबली डू हिज बाइसिकलिंग? आई एम श्योर नॉट. सपोज यू वॉन्टेड योर मॉम टू गो टू योर स्कूल एंड मीट योर टीचर, विल यू बी एबल टू टेक हर इन द होम क्लोथ वेयर शी इज वेयरिंग अ स्लीपिंग सूट? 100% नॉट. दैट इज वाई एवरी डिफरेंट ओकेजन has a different set of dress or a uniform. That is what and that is why a uniform is needed. And kahan kahan hum log apni daily life mein examples ko dekhte hain. I'm sure sabse pehle aapne jab maine ye cheez kahi ki hum log kahan in examples ko dekhte hain, you must have assumed yourself. Sabse pehle aur jab morning mein aap uthte ho, aap school ke liye ready ho rahe hote ho, and you tend to wear your school uniform. There is the first example of a dress. You are wearing a uniform and aap usse easily identify kiye ja sakte ho ki aap kis school ke liye ready ho rahe ho ya aap kaun se school mein padhte ho. Suppose kariye ek crowd hai aur wahan par khoob sari fighting ho rahi hai, but kya aap kahin se bhi ye cheez aapko pata chal payegi ki kya usme kahin par bhi koi police hai jo aapki help kar sake ya un logo ki help kar sake? I'm again sure ki aisa nahi ho sakta. Reason being, kyunki agar hamare paas wo dresses nahi hai ya unhone wo dress nahi pehen rakha, we will not be able to identify until and unless they come to us and tell us. So har ek particular si need ke liye ek particular uniform hai jisse ki hame ye pata chal sake hum kis field ki baat kar rahe hain ya hum un logo ko easily identify kar sake. ऐसे ही एक थॉट आपके माइंड में भी आता होगा, अक्सर मेरे माइंड में भी आता है कि क्यों ऐसा होता है कि डॉक्टर्स हमेशा व्हाइट कलर के ही कपड़ों में होते हैं. हैव यू सीन अ डॉक्टर्स एप्रन? आई एम 100% श्योर आप सब डॉक्टर के पास गए होंगे कभी ना कभी, एंड आपने इस चीज को जरूर नोटिस किया होगा कि व्हाई डॉक्टर्स ऑलवेज वेयर ऑलमोस्ट व्हाइट एप्रन्स. या व्हेन यू सी अ नर्स कमिंग इन द हॉस्पिटल, शी इज ऑलवेज वेयरिंग अ व्हाइट कलर ड्रेस. व्हाई? पता है इसका एक बहुत सिंपल लॉजिक है एंड इट इज वेरी इंटरेस्टिंग टू फॉर यू ऑल, दैट डॉक्टर्स हमेशा व्हाइट ड्रेस इसलिए पहनते हैं ताकि इफ देयर इज एनी सॉर्ट ऑफ डर्ट ऑन देयर ड्रेस,
जिससे उन्हें पता चल सके कि उनके बॉडी पर भी कोई जर्म अक्यूमुलेट हो रहे हैं. क्यों? क्योंकि दे आर डीलिंग विद द मोस्ट सेंसिटिव पार्ट. लाइक वो क्या होता है, अब वो ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं और उनके लिए हाइजीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ताकि ना ही जिसको वो ट्रीट कर रहे हैं उसको वो इफेक्ट हो और ना ही कुछ चीजें उनको खुद इफेक्ट कर सकें. सो टू कीप ऑल दीज हाइजीन इश्यूज इन माइंड दे वेयर वाइट ड्रेसेस. एंड वाइट ड्रेसेस पे सबसे ज्यादा हम लोगों को पता चल जाता है कि इज द ड्रेस डर्टी और द ड्रेस क्लीन. नाउ व्हेन आई से द ड्रेस इज डर्टी और ड्रेस इज क्लीन, हियर ऑल्सो कम्स योर नेक्स्ट टॉपिक ऑफ द बुक, एंड दैट इज हाउ यू शुड कीप योर क्लोथ्स क्लीन. सी, सबसे पहले हम लोग को इसको समझने के लिए समझना ये पड़ेगा कि व्हाट आर द डिफरेंट ड्रेसेस वी यूज इन डिफरेंट सीजन्स. ठीक है, हर ड्रेस को रखने का या उसकी केयर करने का एक पर्टिकुलर सीजन है. सपोज करिए कि नाउ वी आर इन समर्स, पर क्या आप अपने विंटर क्लोथ्स को पहन रहे हो? नहीं पहन रहे हो. एंड व्हाई इट इज नॉट हैपनिंग? बिकॉज इट इज समर्स. अब होता क्या है, समर्स में वी टेंड टू वेयर very light clothes made up of light fabrics like cotton, and in winters we prefer to wear woolen clothes or dark colored clothes because it keeps us warm, made up of wool for example. अब यहाँ पर बात यह आती है कि how come light color clothes and dark color clothes makes a difference. तो I'll tell you, इट इज अगेन एन इंटरेस्टिंग फैक्ट दैट जो लाइट कलर के क्लोथ हम लोग पहनते हैं समर्स में, उससे हमें गर्मी कम क्यों लगती है. द मेजर रीजन अबाउट दैट इज जो लाइट कलर्स होते हैं वो लाइट जब उन पर पड़ती है वो उसे रिफ्लेक्ट करते हैं. क्या होता है, सपोज ये एक लाइट कलर का क्लॉथ है, अब इस पर लाइट पड़ रही है तो ये लाइट को रिफ्लेक्ट कर देगा, तो हमारी बॉडी में या हमारे क्लोज में या हमारे एनवायरनमेंट में हीट अक्यूमुलेट नहीं होगी. अक्यूमुलेट मींस हीट जमा नहीं होगी या हम उस चीज को ज्यादा फील नहीं करेंगे. बट यही सेम फिनोमेना हम लोग विंटर्स में अपोजिट कर देते हैं. वी ट्राई टू वेयर मोर डार्क कलर क्लोथ. आप एक एक्टिविटी के थ्रू इसको देख सकते हैं, अपने वार्डरोब में जाइए, अपने मम्मा पापा के वार्डरोब को खोलिए, द मैक्सिमम नंबर ऑफ जैकेट्स और कार्डिगन्स और स्वेटर्स यू विल फाइंड विल बी ऑफ डार्क कलर क्लोथ. डार्क कलर क्लोथ में क्या होता है, दे हैव द टेंडेंसी टू एब्सॉर्ब द लाइट. ओके, तो क्या होता है, जब भी उस पर लाइट आती है या लाइट पड़ती है वो बहुत ज्यादा एब्सॉर्ब हो जाती है और इट विल इट हेल्प्स टू कीप यू वार्म. सो सिमिलरली हमारे पास यही चीज होती है इन रेनी सीजन. रेनी सीजन में वी ट्राई टू वेयर मटीरियल मेड अप ऑफ पैराशूट्स लाइक रेन कोट हो गया या बूट्स हुए. दीज ऑल द थिंग्स वी वेयर इन रेनी सीजन. इससे क्या होता है, इट रिफ्लेक्ट्स अवे वाटर. अब रिफ्लेक्ट्स अवे वाटर डज नॉट मीन के वाटर उस पर पड़ के कहीं और चला जाएगा, बट द वाटर विल स्लिप ऑफ ऑन टू दैट एंड इट विल नॉट एब्जॉर्ब इन टू योर बॉडी. सो ओके, नाउ वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट सम materials which we use. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि समर्स में हम लोग लाइट पहनते हैं कपड़े एंड मोस्टली कॉटन के पहनते हैं. सो वॉट इज दिस, दिस क्लॉथ और दीज थिंग्स आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम फाइबर्स. एंड है क्या, हमारे एनवायरमेंट में देर आर टू टाइप ऑफ फाइबर्स प्रेजेंट, दैट आर नेचुरल फाइबर्स एंड सिंथेटिक फाइबर्स. नाउ वॉट आर नेचुरल फाइबर्स? नेचुरल फाइबर्स आर दोज फाइबर्स जो हमें नेचर से नेचुरली मिल रहे हैं, जो कहीं पे ग्रो हो रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई सेड के कॉटन इज द मोस्ट प्रेफरेबल फैब्रिक वी वेयर इन समर्स. तो कॉटन हम कहीं पे बना नहीं रहे, कॉटन इज एक्चुअली ग्रोइंग इन द एनवायरमेंट जहां से हम उसको ले रहे हैं एंड देन वी आर वर्किंग ऑन इट एंड वी आर क्रिएटिंग क्लोज आउट ऑफ इट. बट वॉट आर सिंथेटिक फाइबर्स? सिंथेटिक फाइबर्स में क्या होता है, हम लोग कोई ना कोई और एलिमेंट एनवायरमेंट से लेके उसे मिक्स करके उसकी मिक्सिंग करते हैं एंड उसे क्रिएट करते हैं. तो क्या हो जाता है, सिंथेटिक फाइबर्स आर यूजुअली क्रिएटेड बाय अस, वेयर एज वी ऑब्टेन नेचुरल फाइबर्स फ्रॉम एनवायरमेंट. सम एग्जांपल्स आई विल बी टेलिंग यू नाउ ऑफ नेचुरल फाइबर्स. एज आई सेड, कॉटन, जूट, दीज ऑल आर नेचुरल फाइबर्स. बट फॉर एग्जाम्पल पॉलिस्टर और नाइलॉन, दीज ऑल आर सिंथेटिक फाइबर्स. एक बात और है, जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो उतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं, बट जो सिंथेटिक फाइबर्स हैं जिसमें कुछ ना कुछ जरूर से मिक्सअप हुआ हुआ है, उनके बॉन्ड्स, उनके थ्रेड्स बहुत स्ट्रांग हो चुके होते हैं एंड सिंथेटिक फाइबर्स आर एक्चुअली स्ट्रॉन्गर दैन नेचुरल फाइबर्स. नाउ व्हेन इट
comes to keeping your clothes, you should be very particular. I am 100% sure इसमें इस टॉपिक को समझने में आपकी मॉम भी आपकी अच्छे से हेल्प कर देंगी, क्योंकि आई एम श्योर कि इस समय पर दे आर द वंस हु टेक केयर ऑफ ईच एंड एवरीथिंग इन आर हाउसेस. तो यू हैव टू मेक श्योर कि हम कोई भी फैब्रिक्स हैं, जैसे सिल्क है या वुल है, इसको हम लोग को रखना होता है बिकॉज वी डोंट यूज इट फॉर द होल ईयर, राइट. द फैब्रिक विच वी कॉमनली यूज आर केप्ट इन आवर वार्डरोब्स, बट ये जो फैब्रिक्स हैं इन्हें हमें संभाल के रखना होता है. सो लाइट क्लोथ्स को हम लोग को हमेशा अच्छे से वॉश करना चाहिए. वी शुड यूज अ गुड अमाउंट ऑफ डिटर्जेंट एंड अ गुड क्वालिटी डिटर्जेंट. वी शुड वॉश दीज लाइट क्लोथ्स विद सोप एंड वाटर. And we should make them dry under sunlight so that अगर उसमें कोई भी germs हैं तो वो kill हो जाए. Even and same thing we will be doing for the woolen clothes. उसको रखने के लिए we have to make sure जैसे we have put our clothes a lot in sunlight so that जो अगर कोई भी insects हैं, there are some insects which gets into our clothes and try to destroy them, तो वो सारे वो insects या उनके eggs हम लोग destroy कर सकें. We also can keep naphthalene balls if it's available with us, so that all these problems get sorted and solved. My dear students, this was it from your chapter number 5. I hope this topic is much clearer with you because it was just about the clothing and I have told you certain nice facts about why we should wear light clothes or why we should wear dark clothes or what are the uses of wearing different uniforms. I hope you will understand this chapter. But before downloading your notes from School Mitra app, please make sure that you are reading this chapter on your own twice and thrice and you are trying to understand it. See, try to find out if you are finding any difficult words. Try to find out the meanings on your own. Try to see it in the dictionary. It will also help to improve your vocabulary and English. So, students, if in case you feel that there is something more in this topic and it could be discussed with you, please get back to us and let us know. Thank you.